दोस्तों, क्या आपको पता है उंगलियों के पटाखे निकालने से हमारी हड्डियों को नुकसान होता है या नहीं? चलिए जानते हैं इस वीडियो में। बहुत से लोग अपनी उंगलियों की हड्डियों की आवाज को सुनकर इसे क्रैक करते हैं, लेकिन ये आवाज असल में गैस के ब्रश की आवाज होती है और इसका कोई ताल्लुक हड्डियों से नहीं होता और ये हड्डियों को नुकसान भी नहीं पहुंचाती। ये सिर्फ हवा की थैलियों से गुजरने वाली गैस की आवाज होती है। दोस्तों, क्या आपको अपनी उंगलियों को पटाखे निकालने की आदत है? कमेंट में जरूर बताएं। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इसी तरह के फैक्ट जानने के लिए हमारे चैनल एजुकेशन एंड फैक्ट्स को सब्सक्राइब